अक्सर हम मानते हैं कि खर्राटे लेना बुरा नहीं है, सामान्य बात है, लेकिन यह नींद की गुणवत्ता को बाधित करने का एक बड़ा कारण है। इसके चलते नींद की कमी बढ़ने लगती है। ऐसे में खर्राटों और दिन में नींद आने से जुड़ी सबसे आम समस्या है ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, जिसे ओएसए कहा जाता है। इस दौरान सोते समय एयरवेज ब्लॉक या संकुचित हो जाते हैं। नींद में बाधा डालने वाले खर्राटों की अनदेखी करने से समय के साथ रक्त में ऑक्सीजन का स्तर कम हो सकता है, जिससे किसी भी कार्य पर ध्यान केंद्रित करने में कठिनाई हो सकती है। साथ ही थकान हो सकती है और दिल का दौरा, टाइप 2 मधुमेह, स्ट्रोक और उच्च रक्तचाप का खतरा बढ़ सकता है।